नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल जीके हकीम पर। दोस्तों, मैं देवेंद्र कुमार आज आप लोगों के सामने भयंकर से भयंकर खांसी का बहुत ही अच्छा नुस्खा लाया हूँ, जिसे इस्तेमाल करके आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। दोस्तों, कैसे हो? सर्दी का मौसम है, मुझे लगता है सभी स्वस्थ होंगे। जैसे कि आप लोग सभी जानते हैं कि ठंड से बचने के लिए आदमी काफ़ी मशक्कत करता है, काफ़ी ज़्यादा कपड़े पहनता है और अच्छा अच्छा खाना भी खाता है और सब हजम हो जाता है। जिन लोगों को ठंड का शिकार हो गए, जो लोग ठंड के शिकार हो गए, उनके लिए खांसी नज़ला हो जाता है, उनके लिए मैं दवाई लेकर आया हूँ, जो आपको अभी बताऊँगा। नुस्खा इस प्रकार है, जैसे कि खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, भयंकर से भयंकर खांसी आपकी दूर हो जाएगी। जिन लोगों को खांसी हो गई और दवा खाने के बाद में आपकी खांसी नहीं ठीक हुई और खांसते-खांसते मुँह लाल हो जाता है और अ, उल्टी लगने को होती है, दम निकलने को हो जाता है, साँस रुकता है, उन सभी बीमारियों को यह नुस्खा दूर करेगा। जिन लोगों का साँस भी फूलने लगता है, वह भी ठीक हो जाएगा। दोस्तों, मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो चैनल सब्सक्राइब कर लें और वीडियो लाइक करें और वीडियो शेयर करें, ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके और आप उनका भरपूर फ़ायदा उठा सकें। दोस्तों, जिन लोगों को खांसी हुई है और खांसी बलगम हो या बिना बलगम के सूखी खांसी हो और वो ठीक नहीं होते, डॉक्टर के यहाँ जाते हैं, दवा खाते हैं, आराम नहीं हो पाते। यदि एलोपैथिक मेडिसिन खाते हैं तो उससे बलगम खुश्क हो जाता है और फेफड़ों में जमा हो जाता है, खुश्क हो जाता है बलगम। वह धीरे-धीरे एक सांस का रूप ले लेता है। इंसान थोड़ी दूर चलते ही दम फूलने लगता है और वह ठीक नहीं हो पाता। रोगी और कमज़ोर हो जाता है, जिससे उसका दम सा भरने लगता है। दोस्तों, आइए नुस्खा इस प्रकार है। सौंठ 20 ग्राम। सौंठ को तो आप लोग सभी जानते होंगे, यह अदरक से बनती है। पीपल 20 ग्राम। ध्यान से देखिए, पीपल 20 ग्राम। शक्कर तेगाल 20 ग्राम। काकड़ा सिंगी 20 ग्राम। एक बार फिर देख लो नुस्खा। सौंठ 20 ग्राम, पीपल 20 ग्राम, शक्कर तेगाल 20 ग्राम और काकड़ा सिंगी 20 ग्राम। यह दवाई आपको अपने किसी भी नज़दीकी पंसारी की दुकान से मिल जाएगी। वहाँ से लेकर और इमाम दस्ते में डालकर बारीक कूट लें या मिक्सी होगी, मिक्सी में पीस लें और बारीक करके किसी डब्बे में संभाल कर रख लें। लगभग 3 माह से दवाई सुबह और शाम शहद में मिलाकर चाट लें और ऊपर से गर्म पानी पी सकते हैं। इसके कुछ दिन के इस्तेमाल करने से भयंकर खांसी जड़ से नष्ट नाबूद हो जाएगी और आपकी सेहत सही हो जाएगी। खांसी और नज़ले से जो भी परेशानी होगी आपकी दूर हो जाएगी। नुस्खा आपके किसी भी नज़दीकी पंसारी की दुकान से मिल जाएगा। दोस्तों, नुस्खे को इस्तेमाल करें और सर्दी से बचाव करें। आप बिल्कुल सही हो जाओगे। जय हिंद, जय भारत।